अगर आप किसी बिल्ली को ऐसे पकड़ोगे तो वह एकदम से कुछ ऐसे बेहोश हो जाएगी। ऐसा करने से उन्हें कोई तकलीफ नहीं होती बल्कि उनकी जान बचती है। और ऐसा इनमें ही नहीं होता बल्कि बिल्ली, चीता, जंगल के राजा और गिलहरी में भी होता है। बेसिकली अगर आप ऐसी क्लिप्स को डोर्सल सर्वाइकल रीजन में लगाते हो जहाँ पर सेंसरी नर्व्स एंडिंग्स होती हैं, तो उनका मदर रिस्पॉन्स एक्टिवेट हो जाता है। इसमें उनका हार्ट रेट घट जाता है, पूंछ और टांगे सिकुड़ जाती हैं। और ऐसा इसलिए होता है ताकि जब वो छोटे होते हैं तो उनकी माँ उन्हें किसी भी खतरे की सिचुएशन से आसानी से बाहर निकाल सके, जो कि एक एवोल्यूशन का हिस्सा है।